Department of Law, IMT College, and today I feel extremely overwhelmed to be here representing the Law Department of IMT Group of Colleges. I hope everybody is doing good, and I'm sure it's a hard time for all of us to even deal with this corona pandemic. I'm sure it's not easy for anybody. So IMT Law College believes in constantly motivating our students by giving them constant education through webinars or online classes. So today is just one another opportunity where the law department is trying to reach out to its students. So today, the speaker is our own Dr. Dhirendra Sir, who's going to be talking about the practical knowledge of litigation. So here, I give it over to Sir. Sir, you may start. हेलो, गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। सबसे पहले बात मैं करूंगा हमारे कॉलेज की तरफ से हम डायरेक्टर सर को और आईएमटी कॉलेज के प्रबंधन को मैं धन्यवाद देना चाहूंगा कि इतना अच्छा मौका हमें मिला जिसमें हम आज बच्चों को जो है प्रैक्टिकल नॉलेज दे पाएंगे जो लिटिगेशन से जुड़ी हुई कुछ चीज़ें हैं। सबसे पहले मैं अपने छात्रों से कहना चाहता हूँ कि जब बच्चा LLB पास आउट कर लेता है, LLB पास आउट होने के बाद उसे प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं होती है कि वो मुकदमा कैसे तैयार करेगा, मुकदमा कहाँ ले जाएगा, कौन सी कोर्ट में ले जाएगा। ढेर सारी प्रॉब्लम उसके सामने होती हैं क्योंकि वो थ्योरी में तो इतना पढ़ लेता है, ही इज कमांड इन थ्योरी बट ही हैज नथिंग नॉलेज इन प्रैक्टिकल, देन ही सफर्स इन द कोर्ट। तो माई डियर फ्रेंड्स, फर्स्टली टूडे वी विल डिस्कस अबाउट द प्रैक्टिकल नॉलेज। सबसे पहले अगर हम बात करें तो जब आप कोई भी मुकदमा लेते हैं और आप कोई मुकदमा जब लेंगे तो मुकदमा लेने पर यह चीज ध्यान देना है कि सबसे पहले देखा जाएगा कि वो मुकदमा कहाँ जाएगा, किस कोर्ट में जाएगा और उसके लिए आपको क्लाइंट से एक इंटरव्यू सेशन करना पड़ेगा। तो जब आप चेंबर में होंगे, आप अपने चेंबर में क्लाइंट को बैठाएंगे और उस क्लाइंट से इंटरव्यू सेशन करेंगे। तो इंटरव्यू सेशन में क्या पूछेंगे क्लाइंट से, जो उससे जुड़ी हुई घटनाएं हैं, तो उससे जो जुड़ी हुई घटनाएं हैं, जो केस आया है, ताकि फैक्ट जो हो, मटेरियल फैक्ट हो, वो मटेरियल अगर आपके फैक्ट में, देन इट विल बी वेरी हार्मफुल इन प्लीडिंग। तो फिर क्या होगा, वो आपकी इतना हार्मफुल हो जाएगा कि उससे आपका जो I think there's some network glitch on the side of our speaker. I would request my audience to kindly be patient while the network is resumed. So, sir has been talking about the importance of the practical knowledge of practicing. So, what is actually litigation? So, the lawyer, the law students, they study law for 3 years in LLB course, and then 5 years in LLB course, and then they usually go to corporates or into some other profession.
So unless a law student after completing law goes to the courts, I'm sorry to say, but the practical knowledge cannot really be attained. There are certain things which a law student can only grasp when they actually enter the court premises. For instance, the basic procedural laws which we study, whether it be civil procedure code or criminal procedure code. While we are a student and we are studying law, we can only learn the provisions. So I know that the suit has to be filed in the court of competent jurisdiction. There are different orders in the civil procedure code which will tell me what are the rules to be followed. Now I, as a lawyer, will know everything. But unless we go to the court and we actually file the suit, unless I, as a lawyer, do not try to really find out that where the case should be filed, which particular court, then sorry, my bookish knowledge, it's just bookish. So here comes the practical aspect of law, wherein a law student who's learned about the procedural laws in depth during the 3-year or a 5-year course, when they actually go to the court, they find meaning to what they've studied. So you actually find the meaning of the words that you've learned all these years when you go to the court. It is very important in any profession, whether it be law and otherwise. And also you must have seen that nowadays, every student, they want to have practical exposure of everything. I mean, there was a time when our parents, they used to just go to school, they used to cram things, and they used to be happy. But now students are much smarter. So when they are going out to work, they should have the practical knowledge. So once a law student, after completing law, starts litigation, that is where the student realizes what is the difference between the bookish law and the practical law. I would like to give you fewer examples as to how a day of a lawyer looks like when you practice litigation. So jab aap wakalat mein jaate ho after completing law, how does your day look like? So your day usually begins that you have to get up very early. Why? Because you have to first check the cause list. Ab cause list kya hota hai? Like in every court, whichever cases have to come up in a day, wo ek cause list ban jati hai jisme different cases ke naam hote hain. Usually a cause list has from 50 to 100 cases in one courtroom. So as a lawyer, your first thing is that you have to check the cause list. You should know. I think sir's network is resumed. I'm going to continue with my point after this. Yes, sir, please. तो मैं बात कर रहा था कि आप क्लाइंट के साथ कैसे इंटरव्यू लेंगे, फिर मेरा नेटवर्क चला गया था, तो आप चैम्बर में सबसे पहले क्लाइंट के साथ इंटरव्यू लेंगे और सारे फैक्ट्स को लिखेंगे, कौन कौन से फैक्ट हैं, और उन फैक्ट को सिंथेसाइज करेंगे, जिससे क्या होगा, केस स्ट्रांगली मजबूत होगा। दूसरी बात, फिर आप प्री ट्रायल में ये ध्यान देना है कि पूरी चीजें जब आप सिंथेसाइज कर लेंगे और उसको फिर ये देखा जाए कि घटना किस तारीख को हुई, घटना कैसे हुई, घटना किसने की, कहां पर हुई, और ये मैटर कहां जाएगा, ये सारी चीजें आपको पहले ही बैठ के चेंबर में ये सब चीजें की जाएंगी। इसको हम प्री ट्रायल प्रिपरेशन बोलते हैं। फिर इसके बाद बात आती है जो सबसे इंपॉर्टेंट है प्रैक्टिकल नॉलेज फॉर लिटिगेशन में। मैं एक बात और शेयर करना चाहूंगा आपसे, लिटिगेशन और लीगल सूट्स में क्या डिफरेंस है। लिटिगेशन तो ये जब शुरू होता है, जब मुकदमा इंस्टीट्यूट हो जाता है, व्हेन एवर योर केस इज इंस्टीट्यूटेड टू द कोर्ट, देन मैटर इज कम्स अंडर द लीगल सूट्स। और यही मैटर अगर जब प्रोसीडिंग में स्टार्ट होता है, तब वो लिटिगेशन कहलाता है। लिटिगेशन के तहत आपको ये ध्यान देना है कि आप जब जाएंगे तो आपकी जो सबसे ज्यादा कमांड है, यू हैव टू कमांड इन 3 types ऑफ एक्टिविटीज, जस्ट लाइक यू शुड एबल to find out the chief examination and cross examination and re-examination. If you not empower to make a chief examination to the witness and cross examination of the witness, that will be very embarrassing to you after becoming the advocate. इसलिए सबसे पहले ये बात ध्यान देना है कि अगर आप वकील हैं तो आपको चीफ कराना आना चाहिए, क्रॉस कराना आना चाहिए, री एग्जामिनेशन कराना आना चाहिए। अगर ये चीजें आपको आती हैं, तभी एक आप बहुत अच्छे तरीके से एक अच्छे लॉयर बन पाएंगे, लिटिगेशन आप सीख पाएंगे। तो एविडेंस एक्ट की धारा 137 में इसका प्रावधान दिया गया है। आपको ये भी ध्यान देना है,
बेसिक जो सब्जेक्ट हैं, हमारे बेसिक सब्जेक्ट जो हैं वो बेसिक सब्जेक्ट कौन कौन से हैं जो हमें पढ़ना है, वो उनको सबसे पहले आपको अगर अच्छा लिटिगेशन, अच्छा लॉयर बनना है तो उसके लिए आपको सबसे पहले सीआरपीसी, सीपीसी, एविडेंस, आईपीसी, इन सब्जेक्ट में कमांड होना चाहिए। यू मस्ट बी कमांड इन फोर सब्जेक्ट, आईपीसी, सीआरपीसी, एविडेंस एंड कॉन्स्टिट्यूशन लॉ ऑल्सो। तो आप बात यहाँ करते हैं कि आप मान लीजिए मुकदमा सिविल का है, अब आपको प्लेंट तैयार करनी है, यू वांट टू फ्रेम अ प्लेंट, तो व्हाट आर द मेजर नेसेसरी एक्शन बाई व्हिच बाय टेकन बाय यू, तो दैट शुड बी वन थिंग इज दैट फर्स्टली यू हैव टू पर्टिकुलर्स ऑफ द प्लेंट, वो क्या होंगे, पर्टिकुलर्स ऑफ द प्लेंट लेना होगा, आपको पता होना चाहिए। अब होता क्या है कि जनरल वकालत में जब बच्चा कोर्ट में जाता है तो वो मेहनत नहीं करता है, वो मेहनत क्यों नहीं करना चाहता है, क्योंकि उसको नेट पे सारी चीजों का फॉर्मेट मिल जाता है और वो जो फॉर्मेट मिलता है वो उसी फॉर्मेट पे केवल पार्टीज के नेम बदल करके फैक्ट वही रहने देता है और उसका प्लेंट तैयार कर लेता है, डब्ल्यूएस तैयार कर लेता है, जो कि अपने आप में गलत है। इसलिए आपको ये ध्यान देना है कि फैक्ट जो होंगे, फैक्ट हर केस के अलग अलग होते हैं, फैक्ट पे आपको मेहनत करना है। एक बार आपने फैक्ट में कोई गलती कर दी, प्लेंट जब आप इंस्टीट्यूट कर रहे हैं उस टाइम पे अगर आपने कोई गलती कर दी तो वो गलती पूरे केस में होती चली जाएगी। तो ज्यादातर मामलों में ये देखा गया है कि जब बच्चा एलएलबी करके जाता है, एलएलबी करने के बाद उसे नॉलेज नहीं हो पाती है, वो ट्रेनिंग नहीं करता है, अपने जूनियरशिप में अच्छी से फाइल नहीं देखता है, इसलिए इसका बहुत बड़ा गहरा प्रभाव पड़ता है। तो अब मैं बात करूंगा प्लेंट की। प्लेंट में सबसे पहले कोर्ट का नाम आएगा, कोर्ट का नाम आने के बाद सूट नंबर आएगा, सूट नंबर आने के बाद पार्टीज ऑफ नेम आएंगे, प्लेंटिफ का नाम आएगा, एज आएगा, एड्रेस आएगा, फिर रेस्पोंडेंट का नाम आएगा, वर्सेस लिख के वैसे लिखा जाएगा, और आप वो प्लेंट किस लॉ के तहत दाखिल करना चाहते हैं आपको ये पता होना चाहिए। कोर्ट आपसे पूछेगा कि आप ये प्लेंट किस लॉ में आए हैं, आप किस लॉ के तहत आप कोर्ट आए हुए हैं, तब आप उस प्लेंट में देखेंगे कि ठीक है, वो भी लिखा जाएगा कि ये, फिर दैट दैट करके फिर उसके पॉइंट्स लिखे जाएंगे और फैक्ट इन इशू लिखा जाएगा, फिर देखा जाएगा घटना किस दिन घटित हुई, वो कॉज ऑफ एक्शन बन रहा है कि नहीं बन रहा है, अगर कॉज ऑफ एक्शन बन रहा है तो किस तारीख को कॉज ऑफ एक्शन बना, वह कॉज ऑफ एक्शन भी लिखा जाएगा। कॉज ऑफ एक्शन अगर नहीं बना हुआ तो इस ग्राउंड पे आपकी प्लेंट खारिज हो जाएगी। अब कॉज ऑफ एक्शन क्या है, बंडल ऑफ द फैक्ट्स, जहां पर बहुत सारे फैक्ट होते हैं और जिस एक फैक्ट के साथ कोर्ट में हम जाने के लिए टाइटल इंटाइटलमेंट होता है, उसे हम कॉज ऑफ एक्शन कहते हैं, जहां कहीं प्रावधान दिया होता है। इसके बाद फिर आप देखते हैं कि जैसे ही आप ये सब लिखेंगे फिर ज्यूरिडिक्शन की बात आएगी, फिर वैल्यू ऑफ सूट की बात आएगी, फिर इसके बाद रिलीफ की बात आएगी, फिर वेरिफिकेशन लिखा जाएगा और जो आपने कोर्ट फीस पे की है वो लिखा जाएगा। ये सारी चीजें आपको लिखना है प्लेंट में, ये गड़बड़ नहीं करना है। आप प्लेंट को लेकर कहाँ जाएं, ये सबसे बड़ा मैटर है, दिस इज द क्वेश्चन एंड वेयर इज द प्लेंट विल बी फाइल, तो वो कहाँ फाइल होगी प्लेंट, तो उसके लिए आपको ज्यूरिडिक्शन पता होना चाहिए सिविल का। तो सिविल के ज्यूरिडिक्शन की अगर मैं बात करूं तो बहुत इंपॉर्टेंट इशू है और अभी अपडेटेड आया हुआ है सिविल ज्यूरिडिक्शन में, अभी तक जो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसको आप समझ लीजिए सभी लोग। बच्चा प्रैक्टिस में आ जाता है उसे यही पता नहीं होता है कि मेरा मैटर कौन सी कोर्ट में जाएगा, किसने तक का मैटर किस कोर्ट में जाएगा, तो यू हैव टू फाइंड आउट द प्रॉपर ज्यूरिडिक्शन ऑफ द सिविल कोर्ट, दिस प्लेंट वेयर दिस प्लेंट विल बी गो एंड वेयर दिस मैटर विल बी इंस्टीट्यूटेड, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो उसके लिए क्या करना होगा, सबसे पहला काम ये होगा कि आपको जो सिविल जज जूनियर डिवीजन होता है, ये सबसे लोएस्ट कोर्ट होती है, इसका नाम है सिविल जज जूनियर डिवीजन। सिविल जज जूनियर डिवीजन सबसे लोएस्ट कोर्ट होती है और इसका जो ज्यूरिडिक्शन है पहले 5 लाख था, अब अमेंडमेंट करके 25 लाख तक कर दिया है। 25 लाख तक के मैटर को यूपी में सुन सकता है। 25 लाख से अगर ऊपर की कॉस्ट आ रही है, वैल्यू ऑफ प्रॉपर्टी है, उस प्रॉपर्टी की वैल्यू को सिविल जज सीनियर डिवीजन सुनेगा और उसकी पावर अनलिमिटेड दे दी गई है, अर्थात सिविल जज सीनियर डिवीजन अनलिमिटेड पावर को सुनेगा। और यूपी में 25 लाख से ऊपर का अगर कोई मैटर डिसाइड होता है,
वो देखा जाएगा कि जूनियर डिवीजन में जाएगा या सीनियर डिवीजन में जाएगा, उसका मैटर देखने के बाद। हेलो, कट गया। हेलो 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 It Hello? seems that we are again disconnected with our speaker. There's some technical glitch. I think he's trying to connect. So I'm sure the audience, the students or other faculty members, they are able to pick up things which is actually going to probably encourage them to go for litigation, because experience of litigation is something which cannot be expressed in words. After completing your law, when you go out to the court and then you present your case before the judge and use those words, your honor, your lordship, that is when you actually feel as if you've accomplished something in life. I'm sure there are a lot of challenges also which are involved, and because of which the students, they usually get discouraged to not practice litigation. Since I am from the profession, so I've felt those things. It's like, you know, when you go to the court and start litigation, there is no senior advocate who's going to give you good amount. However, when you complete your degree, you all have the expectation of receiving good remuneration. So, of course, litigation initially does not pay you off like the corporate can. But, you know, slow and steady wins the race, as it's popularly said. So practical knowledge of litigation is so important that initially, if you have to compromise on the finances, one must go for it. Just because you do not get very well paid does not mean that you just ignore it, right? I think sir is back with us here. Over to you, sir. हाँ जी सुन, तो मैं बात कर रहा था, दूसरी बात मैं ये कह रहा हूँ कि ये जब आप प्लेट फाइल हो जाएगी, इसके बाद WS आएगा, तो उसका एक टाइम होता है, उसका टाइम क्या होता है वो ध्यान देना है। टाइम 60 दिन का होता है, 60 दिन के अंदर WS आ जाना चाहिए। अगर नहीं आता, कोई कारण होता है, तो उसका टाइम 90 दिन तक हो सकता है। अगर 90 दिन तक भी कोई WS फाइल नहीं कर पाता है, तो वो अगर अपना रीजनेबल कॉज कोई देता है, तो रीजनेबल कॉज देने के बाद उसके WS को कोर्ट एक्सेप्ट कर लेगी। तो ये बेसिक जो चीजें हैं आपको पता होना चाहिए कि WS कितने दिन में आएगा, प्लेंट कैसे फाइल होगी, ज्यूडिक्शन क्या होता है। इसी तरह क्रिमिनल का ज्यूरिडिक्शन पता होना चाहिए कि FIR अगर हुई है तो क्रिमिनल के ज्यूरिडिक्शन में कौन सा मैटर कहां पर जाएगा, कौन सी धारा कहां पर कॉग्निजेंस, कौन सा मजिस्ट्रेट लेगा, तो ये सारी चीजें आपको पता होना चाहिए। सीआरपीसी का सेक्शन सिक्स में इसका प्रावधान किया गया है, क्लासिफिकेशन ऑफ क्रिमिनल कोर्ट्स का, उसमें सारा बताया गया है कि कोर्ट्स कितने प्रकार की होंगी। फिर सेक्शन 9 में कोर्ट ऑफ सेशन के बारे में बताया गया है। फिर सेक्शन 13 है जुडिशियल मजिस्ट्रेट्स के बारे में बताया गया है। ये सारी चीजें उसमें आपको ए टू जेड पढ़ना है, तभी आप उसमें पारंगत हो पाएंगे। तो मैं एक मोटा मोटा आपको संक्षेप में बता दे रहा हूँ कि जो जुडिशियल मजिस्ट्रेट होता है, जो सिविल जज जूनियर डिवीजन होता है, सिविल जज जूनियर डिवीजन जब सिविल का मैटर सुनता है, तो वो मैटर जो है सिविल जब सुनता है तो सिविल जज कहलाता है, और जब वही मैटर क्रिमिनल को सुनने लगता है तब वो जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेकेंड क्लास कहलाता है। और उसकी जो पावर है वो ऐसे केस सुन सकता है जिनको एक साल तक की सजा का प्रावधान है। मतलब ऐसे केस सुनेगा जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेकंड क्लास, वो ऐसे केस सुन सकता है जिनमें एक साल तक की सजा है। एक साल के बाद का जो होगा जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास सुनेगा, जो अप टू 3 इयर्स तक सुन सकता है। फाइन जो होगा वो 5,000 रुपए तक का फाइन दे सकता है जुडिशियल मजिस्ट्रेट जो है सेकंड क्लास। फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट 10,000 तक का। CGM जो होगा वो 7 साल तक का, अप टू 7 ईयर तक के मैटर्स को सुनेगा, इम्प्रिजनमेंट दे सकता है 7 साल तक, और कोई भी जुर्माना आपको कर सकता है। कॉग्निजेंस जो होता है, जो कॉग्निजेंस लिया जाता है हर मजिस्ट्रेट के अंदर में, यूपी में लगभग 12-12 थाने होते हैं, प्रैक्टिकल आप जान लीजिए, किताब में नहीं लिखा हुआ है, और 12 थाने होते हैं, और हर थाने का जितने थाने उसके अंडर में आएंगे उनकी रिपोर्टिंग जो है संबंधित जो निकटतम मजिस्ट्रेट होगी उस मजिस्ट्रेट को होती है, और वो मजिस्ट्रेट जो है परेड भी करवाता है, डेली की परेड होती है, GD चेक होती है, और जो पुलिस होती है, पुलिस का जो पैरोकार होता है थाने का, वो डेली जाकर के अपडेट करता है मजिस्ट्रेट को कि साहब आज इतनी गिरफ्तारियां हुई हैं, इनका इस धारा में चलान हुआ है, सब कुछ। और CRPC में ही लिखा हुआ है धारा 57 में कि अगर ऐसी कोई गिरफ्तारी हुई है तो
तो उसको 24 घंटे के अंदर निकटतम मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश किया जाए। तो जब निकटतम मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश कर दिया जाएगा, उसका चालान कर दिया जाएगा, उसको रखा नहीं जाएगा, जीडी में अगर चढ़ाया गया है, तो इसके बाद मान लीजिए फिर ऐसी स्थिति आती है कि अभी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है और आप पुलिस को लगता है कि उसे रिमांड में लेना है, तो ऐसी स्थिति में पुलिस एप्लीकेशन डालेगी कोर्ट में, जो उसका कॉग्निजेंस जिसने लिया है कि साहब हमें रिमांड में इसको चाहिए। सीआरपीसी की धारा 167(2) में बेल एप्लीकेशन डलती है ड्यूरिंग द इन्वेस्टिगेशन। 167(2) में ही उसको परेड के लिए कराया जाता है और 167(2) में ही उसको रिमांड के लिए भी एप्लीकेशन मूव कराई जाती है। तो जो रिमांड की एप्लीकेशन होगी वो देखा जाएगा कि अभी हमें फॉर द कलेक्शन ऑफ एविडेंस द पुलिस सेज बिफोर द कोर्ट दैट we have no evidence and if you permit the remand particular accused to the particular accused then we can collect the evidence from the accused then please give the remand particular to particular accused। तो उस स्थिति में क्या होगा, उस accused को remand पे छोड़ दिया जाएगा। भाई ठीक है, अब remand का भी नियम है, SDM भी देता है, executive magistrate भी देता है, judicial magistrate भी देता है। तो जो executive magistrate देता है, executive magistrate को 7 दिन की पावर है, maximum वो 7 days तक का remand दे सकता है, और जो जुडिशियल मजिस्ट्रेट है वो 15 दिन तक की रिमांड दे सकता है, अर्थात 15 दिन तक की रिमांड पे उसको छोड़ा जा सकता है मैक्सिमम। और उसपे जब रिमांड पे होगा तो उनके जो ड्यूटी है पुलिस की वो ये होती है कि मैटर को ज्यादा से ज्यादा एविडेंसेस को कलेक्ट करें, और एविडेंस को कलेक्ट करने के बाद फिर आपको पता ही है जो प्रोसीजर है, फिर केस डायरी जाएगी, चार्जशीट जाएगी। तो कहने का मतलब ये सब सारी चीजें प्रैक्टिकल हैं, और लिटिगेशन में जाने से पहले, कोर्ट में मुकदमा शुरू होने से पहले, फ्रेमिंग ऑफ चार्ज होने से पहले, ये सारी चीजें पहले ही हो जाती हैं, इनकी जानकारी एक एडवोकेट को होना चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है, अगर सिविल का मैटर है तो मैं आपको बता दूं कि मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं, देयर आर मेनी स्टूडेंट्स हु आर नॉट कैपेबल टू ड्राफ्ट लीगल नोटिस टू एनी पार्टी। अगर आप कंपनी में भी जाएंगे, किसी कंपनी में आप एज ए अटॉर्नी, एज ए लीगल एडवाइजर जॉब करते हैं, तो आपको ये देखना होगा कि आप क्या लीगल नोटिस ड्राफ्ट कर पाते हैं नहीं। तो यू हैव टू प्रैक्टिस टू ड्राफ्ट लीगल नोटिस, लीगल टेस्टिमोनियल्स जस्ट लाइक सेल डीड, विल डीड, गिफ्ट डीड, लीज डीड, पावर ऑफ अटॉर्नी, एफिडेविट। तो ये जो मैं जितनी चीजें बोल रहा हूँ इन्हीं का मतलब क्रेज है, यही सारी चीजें अभी चल रही हैं। मान लीजिए आपको AMU साइन करवाना है, रेंट एग्रीमेंट बनवाना है, मोर्टगेज डीड बनवाना है, तो आपको पता होना चाहिए। वैसे आजकल के जमाने में इट इज वेरी श्योर दैट ऑल थिंग्स आर अवेलेबल ऑन द इंटरनेट एंड गूगल। तो बच्चा क्या करता है, वो सब चीजें वहां से उठा करके फॉर्मेट लेकर के और उसको ड्राफ्टिंग कर लेता है। तो ये तरीका गलत है, इससे आपको क्या होगा कि जो पर्टिकुलर आप फैक्ट हैं वो छूट जाएंगे, क्योंकि आप जो लिखना चाहते हैं स्ट्रॉन्ग पॉइंट वो नहीं लिख पाएंगे। एक बात मैं और आज कहना चाहूंगा आपसे जो बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी भी आप प्रैक्टिस जब करेंगे, मेरे प्री स्टूडेंट इस बात का ध्यान देना, इट इज वेरी क्लियर दैट नेवर डिस्क्लोज योर वीक पॉइंट टू द अपोनेंट, नेवर डिस्क्लोज एंड नेवर डिस्क्लोज द वीक पॉइंट बिफोर द कोर्ट। आप कोर्ट के सामने या अपोजिट पार्टी के सामने कभी भी अपना वीक पॉइंट डिस्क्लोज नहीं करेंगे। अगर आपने कभी भी वीक पॉइंट डिस्क्लोज कर दिया तो आप पहले ही केस हार जाएंगे। आपको हमेशा अपने स्ट्रॉन्ग पॉइंट को बार बार बुस्टअप करना है, चाहे वो ट्रायल चले, चाहे कोर्ट में बात हो, चाहे पुलिस के सामने बात हो, हमेशा अपने स्ट्रॉन्ग पॉइंट को, अपनी बात को रखना है। तो इन सारी चीजों को आपको ध्यान देना है। इसी तरह से आप FIR जब होती है, NCR क्या होती है, FR कैसे लगता है, ये सारी चीजें पता होना चाहिए। किन मैटर्स में इंक्वायरी होती है, किन मैटर्स में इन्वेस्टिगेशन होता है, ये सारी चीजें आपको पता होना चाहिए। रिमांड का मैंने बताई दिया, अपीलेट का बताई दिया, ज्यूडिक्शन मैंने बताया आपको, तो ये सारी चीजें आपको ध्यान देना है। प्लेंट एंड इसी कॉन्स्टिट्यूशन में सबॉर्डिनेट ऑफ द कोर्ट्स के बारे में जिक्र किया गया है, जिसमें आर्टिकल 233 से लेकर 238 तक उसके बारे में पूरा विस्तार से जुडिशरी में दिया गया है। तो कॉन्स्टिट्यूशन लॉ भी बहुत इंपॉर्टेंट है, और कॉन्स्टिट्यूशन लॉ में भी आप जाकर के ये देखेंगे कहीं कोर्ट कोई नेचुरल जस्टिस का वायलेशन तो नहीं कर रही है। एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ को भी आप देख सकते हैं, तो ये अगर आपने एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ पढ़ा है तो उसमें आप बता सकते हैं कि हाँ नेचुरल जस्टिस का वायलेशन नहीं है।
अगर आपने कॉन्स्टिट्यूशन लॉ पढ़ा है तो आप सबऑर्डिनेट ऑफ द कोर्ट्स बता सकते हैं, आर्टिकल 233 से लेकर 238 तक उसका डिस्क्रिप्शन दिया गया है। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं। इसके अलावा रिट्स है, पिटीशंस है, पीआईएल है जो फाइल होती हैं, ये जनरल चीजें हैं, एसएलपी हैं, कैसे फाइल होंगी, सबका फॉर्मेट है, किन मैटर्स में फाइल होंगी। तो ये बहुत ब्रॉड विषय है, अगर इस विषय में चर्चा की जाए तो बहुत समय चाहिए, लेकिन संक्षेप में मैं इतनी ही बात कहना चाहूंगा और अपनी बात को कंक्लूड करना चाहूंगा कि आप जो भी मेरे लॉ के स्टूडेंट्स हैं वो बेसिकली इट इज डिमांड ऑफ टाइम, नाउ इट इज डिमांड ऑफ टाइम दैट That should be aware about the computer knowledge, about the English communication and about the procedural law also, including with the substantive law. अगर आप matrimonial cases देख रहे हैं तो हिंदू लॉ, मुस्लिम लॉ ये सब देखना है, revenue matters देख रहे हैं तो agriculture से जुड़े UPZ का matter आपके सामने आ गया, जमीन का बंटवारा कराना है उसका matter आ गया। अब आपको UPZ पता ही नहीं है तो क्या होगा, फिर आप UPZ में आप बंटवारा कराना है तो आपको पता होना चाहिए कि 176 में मैटर जाएगा, 176 UPZ में हम इसका लैंड को सेपरेट करवाएंगे। तो ये सारी चीजें, अब जिसका जो भी मैटर आएगा, ये जरूरी नहीं है लोग LPO चल रहे हैं, लोग अमेरिका का लॉ पढ़ रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं कि आपने जो लॉ नहीं पढ़ा हुआ है उसमें आप वकालत नहीं कर पाएंगे। आप किसी भी एक सब्जेक्ट में वकालत कर सकते हैं और किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ करके उसका लॉ समझ सकते हैं और उसका पर्टिकुलर जो है कैसे प्रोसीजर है वो समझ सकते हैं और उसको कोर्ट में अप्रोच कर सकते हैं, उसका लिटिगेशन समझ सकते हैं, और केवल इंडिया ही नहीं दूसरी कंट्री का भी इसको आप समझ के कर सकते हैं। यही कारण है कि आज हमारे जो लॉ ग्रेजुएट्स हैं वो हमारे लॉ ग्रेजुएट्स LPO में जा रहे हैं और LPO में जाकर के क्या कर रहे हैं, विदेशों की जो लॉ है उनको भी इलोबरेट कर रहे हैं। तो इट इज अ वेरी नाइस थिंग दैट इफ यू आर वेल इंटरप्रिटेटर, आप बहुत अच्छे इंटरप्रिटेटर हैं, अगर आप लॉ को इंटरप्रिटेट करना है तो यू हैव टू डेवलप योर अप्रोच टुवर्ड्स द लॉ, हाउ यू विल हैव टू इंटरप्रिटेट द लॉ। तो उसको आपको डेवलप करना है कि इंटरप्रिटेट कैसे करना है लॉ को, अगर वो आपको आ गया तो आप जो है बहुत अच्छे तरीके से लॉ की लिटिगेशन और लॉ की प्लीडिंग कर पाएंगे। तो मैं समझता हूँ कि आज दैट्स ऑल, इतना ही बहुत है। मैं चांदनी मैम को बुलाना चाहूंगा। हेलो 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 चांदनी मैम प्लीज। ओके सो आई वुड लाइक टू हियर थैंक प्रोफेसर धीरेन्द्र सर फॉर एक्चुअली अपराइजिंग ऑल ऑफ First, with the nuances of litigation. I'm sure the lecture has helped not only the students but also the other faculty members, because sir meticulously explained to all of us what are the different reasons that everybody should have exposure to litigation. In case you have any question or any query, you can post your comments and we will try to get back to you. And thank you for joining us. It's been a great session. Thank you so much, Dhirendra sir. Thank you, ma'am. Thank you.